लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे, क्या गुड़ खाने से कफ बढ़ सकता है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले बोलना चाहूँगा कि चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं। भारत में गुड़ का सेवन अधिक मात्रा में किया जाता है। इसे चीनी के विकल्प के रूप में उपयोग किया जाता है। गुड़ का सेवन करने से कई तरह की समस्याओं में आराम मिलता है। यदि आप गुड़ और मिश्री आदि का सेवन करते हैं तो इससे ब्लड शुगर बढ़ने और डायबिटीज आदि की समस्या को कम करने में मदद मिलती है। इसे न केवल मीठे के रूप में बल्कि इसे औषधि सामग्री के लिए डाइट में शामिल किया जा सकता है। लेकिन यदि आप इसे संतुलित मात्रा में खाते हैं तो इससे शरीर को फायदे मिलते हैं, जबकि अधिक मात्रा में खाने से आपको कफ, खांसी और गले में जलन जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। सबसे पहले जानते हैं गुड़ से क्या फायदे मिलते हैं। गुड़ खाने से प्राप्त रस से गुड़ गन्ने से प्राप्त रस से तैयार किया जाता है। इसमें किसी भी तरह का केमिकल उपयोग नहीं किया जाता है। वहीं आज के समय में मिठास के लिए उपयोग की जाने वाली चीनी सेहत के लिए नुकसानदायक होती है। मेरा ऐसा मानना है कि गुड़ में आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये शरीर में एनर्जी प्रदान करने में सहायक होते हैं। इससे पाचन क्रिया बेहतर होती है और ब्लड प्यूरिफाई होता है। सर्दियों के मौसम में गुड़ का सेवन किया जाता है। माना जाता है कि इससे शरीर में गर्मी आती है और रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत बनती है। क्या गुड़ से खांसी बढ़ती है? अधिक मात्रा में गुड़ का सेवन करने से शरीर में गर्मी पैदा हो सकती है। इससे कुछ लोगों को गले में जलन और खांसी की समस्या बढ़ सकती है। इसके अलावा जिन लोगों को गुड़ से एलर्जी होती है उनको भी गुड़ खाने से खांसी बढ़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को पहले से ही बलगम वाली खांसी है और व्यक्ति कफ प्रकृति का है तो इससे खांसी की समस्या हो सकती है। गुड़ के गर्म प्रभाव के कारण शरीर में बलगम बनने की समस्या हो सकती है। इसकी वजह से खांसी बढ़ सकती है। वहीं यदि गुड़ सही तरह से साफ ना किया जाए तो इससे व्यक्ति को गले में जलन हो सकती है, जो खांसी की वजह बन सकती है। खांसी में गुड़ का सही तरीके से सेवन कैसे करें? अदरक का रस और गुड़ मिलाकर खाने से सूखी खांसी में राहत मिलती है। हल्दी और गुड़ को गर्म पानी के साथ लेने से गले की खराश कम होती है। गुड़ में काली मिर्च मिलाकर लेने से सर्दी खांसी में आराम मिलता है। तुलसी के पत्तों के रस के साथ गुड़ लेने से बलगम को साफ करने में मदद मिलती है। गुड़ अपने औषधि गुणों के कारण खांसी में लाभकारी हो सकता है, लेकिन इसे सही तरीके से और सही मात्रा में सेवन करने की जरूरत है। सूखी खांसी में यह राहत देता है, जबकि बलगम वाली खांसी में यह समस्या को बढ़ा सकता है। यदि आपको खांसी के दौरान गुड़ का सेवन करना हो तो इसे अदरक, काली मिर्च, तुलसी या हल्दी के साथ लेना अधिक फायदेमंद होगा। यदि गुड़ खाने से खांसी अधिक बढ़े तो ऐसे में तुरंत खाना बंद करें और डॉक्टर को दिखाएं। ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा अवश्य बताएं। धन्यवाद।